लास्ट टाइम हमारी क्या डिस्कशन हो रही थी? ओके, व्हाट इज पीयर टू पीयर नेटवर्क? एग्जैक्टली, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ नेटवर्क, ठीक है, टू शेयर द रिसोर्सेज. डिफरेंट कंप्यूटर्स कैन एक्चुअली डायरेक्टली डू द कम्युनिकेशन टू शेयर द रिसोर्सेज, डिफरेंट टाइप ऑफ रिसोर्सेज. और वी डिस्कस डिफरेंट पॉसिबिलिटीज ऑफ पीयर टू पीयर नेटवर्क, ठीक है. और फिर हमने उसके अंदर डिफरेंट केस स्टडीज देखी, ठीक है. और ऑब्वियसली डिफरेंट कंपनीज आर डिफरेंट वेबसाइट सर्विसेज, ठीक है, दे हैव टू शट डाउन, ठीक है, ड्यू टू लीगल प्रोसीजर्स, लीगल प्रोसीडिंग्स. ओके, टूडे द मेन फोकस इज ऑन सॉफ्टवेयर. वेन वी से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, वी डिस्कस डिफरेंट टाइप ऑफ intellectual properties and also the property rights. The most relevant part of this chapter is protection for the software. The first of all, either when we say software is intellectual property, is it something valuable? Is it the correct statement? Do you agree that software is the intellectual property? Mohammed? By the way, in the beginning of this modern age, मतलब जब कंप्यूटर की हम बात करें, ठीक है ना, in 50s, in 40s, in 50s, in 60s, there were no copyrights for the software, ठीक है. Hardware plus software was the combined product that is delivered to the customer at that time, and the source code was provided to the customer. So no proprietary rights, no proprietary software, source code is provided, so you are free to actually modify the code, you are free to actually change the functionality of the code if possible. So it started when actually the computer technology or the computers started getting popular. Then they actually thought about software as a separate, kind of entity and a kind of a business. If you are actually investing your time, your resources for the development of software, then it is something, kind of valuable, worthful to actually apply for the copyrights. So it's in 60s, they started to protect the software products. Okay? Again, what we do, we actually get the copyrights for the expression of the idea. Idea itself has no value in this term, okay, in intellectual property rights. People may have different ideas until they express it in different forms of expressions. Then they can actually claim for the intellectual property rights. So when we say software is copyrighted material, so it means that the executable form or the object code that can be executed, that is actually the copyrighted material. So the source code is actually kind of a trade secret. Organizations are not going to share the source code. If they are sharing the source code, then there is no actually secret. It means they are actually providing you the facility or the code that you can modify. Agreed? Yes. Aisa hi hai na? So what are the possibilities of violation of the software copyrights? Kya possibilities ho sakti hain? Aap bataen. Exactly. We can sell that specific software to someone else. Or we can copy it. Okay, kisi bhi ek system se, you can copy it to another device or system. Okay, third possibility is you can actually pre-install it. You can actually provide it with some machine, with some device. Okay, simply the copying of the software, that is the violation of copyrights. Software copyrights.
इजंट इट? ऐसा ही है ना, हमने पिछले सारे लेक्चर्स के अंदर इसको डिस्कस किया है कि कॉपीइंग इज एक्चुअली द प्रॉब्लम. ठीक है, जब आप कॉपी कर सकते हैं किसी भी इस तरह के मटेरियल को, इट मींस यू आर शेयरिंग, यू आर एक्चुअली वायलेटिंग द कॉपीराइट्स. देयर आर टू डिफरेंट केसेस. वन इज बिटवीन एप्पल कंप्यूटर एंड फ्रैंकलिन कंप्यूटर. फ्रैंकलिन कंप्यूटर एक्चुअली इंट्रोड्यूस देयर सिस्टम, देयर ऑपरेटिंग सिस्टम, and they actually wanted to use the program that are mean for Apple computer, for Apple operating system. They just used as it is, they just copied from the ROM of the Apple computer and used it for their operating system. Apple actually went to the court, sued them. And obviously, court decided that yes, it is actually the violation of copyrighted material. So they have to pay for it. This Franklin computer. Number two is Sega versus Accolade. Sega was the game console. Accolade was the game development company. They have their own games, and they want to make it workable, executable on the Sega console. And they don't have actually the technical specification or the details of the Sega console. What they did the reverse engineering. They disassembled the Sega code, and then wrote the piece of code that is actually, for the Accolade games that can be played on the Sega console. Sega went to the court again, they sued them, and then actually court decided that it is not actually the violation of the copyrights. When you are writing code by yourself, when you are doing actually the reverse engineering, do you agree? Bataen, kya khayal hai aapka? बात समझ आई है या कोई नहीं आई है? आ गई है नहीं? Accolade ने कोड लिखा है ना सेगा कंसोल को यूज करने के लिए. ठीक है, फॉर देयर गेम्स. ठीक, दे सेड के उन्होंने कॉपीराइट वायलेशन की है. कोड डिसाइडेड कि नहीं, उन्होंने रिवर्स इंजीनियरिंग की. ठीक है, पीस ऑफ कोड लिख लिया और अपनी गेम्स को जो है मतलब उसके ऊपर प्ले कर लिया, तो ये वायलेशन नहीं है कॉपीराइट्स की. तो इस पे आप क्या कहते हैं? ठीक है, एग्री करते हैं आप? ये बाद नाम है आपका? क्या बात हुई है, साकिब ने क्या कहा है? हाँ तो सुने ना, आप तो फिर अपनी गप्पों में लगे हुए हैं. तो इदरीस आप बताएं. We have already discussed reverse engineering is okay. It is not the violation of copyrights. You just get the idea that how it works and then you write your own code. It's perfectly fine. ठीक है? और अगेन एक और पॉइंट ऑफ व्यू भी तो हो सकता है ना, another point of view in this context, business के point of view से. जब Accolade जो है वो उसको अपनी गेम्स को उसके ऊपर अवेलेबल कर रहा है, तो उसका क्या मतलब है? Sega को बिजनेस एडवांटेज भी तो होगा ना, उसके कंसोल तो और ज्यादा पॉपुलर होंगे कि भाई वो ज्यादा गेम्स को सपोर्ट कर रहा है, रादर देन कि आप इस तरह से सोचें कि उसने हमारा कोड क्यों लिया है. तो वो ये भी तो कह सकते हैं ना, Accolade की जो एफर्ट है ठीक है, वो उसको ज्यादा पॉपुलर बना रही है, उसकी उसके जो यूजर्स हैं, नंबर ऑफ यूजर्स, यूजर बेस को उसको बढ़ा रही है, एक्सटेंड कर रही है. इजंट इट? ठीक है, ओके. सेफ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट या रिवर्स इंजीनियरिंग. अच्छा आप देखें, एक क्वेश्चन है ना कि अगर आपने कोड देखा है, एक कोड को गो थ्रू किया है, ठीक है, अब आपने उसको खुद से लिखना है अपना वर्जन,
काफी चांसेस हैं ना कि फिर आप उसी तरह का काम ही करेंगे, उसी तरह के फंक्शंस होंगे, ठीक है ना। ये प्लैगियरिज्म में भी हम कर चुके हैं ना कि भाई आप पढ़ते हैं तो फिर आपको लगता है कि दैट इज काइंड ऑफ परफेक्ट डिस्क्रिप्शन, ठीक है, परफेक्ट एलैबोरेशन, ठीक है, एक्सप्लेनेशन, आप इसी को एज इट इज लेते हैं, ठीक, कोई बस 19-20 का कोई चेंज करते हैं ना, जस्ट माइनर चेंजेस इन द टेक्स्ट, ठीक है, दैट इज पैराफ्रेजिंग, एंड दैट पैराफ्रेजिंग इन दैट काइंड ऑफ पैराफ्रेजिंग इज प्लैजरिज्म। सेम गोज फॉर द पीस ऑफ कोड। अगर आपने किसी का कोड देखा, ठीक है, कैसे हाउ इट वर्क्स, एंड यू अगेन राइट इट, मोस्ट प्रॉब्ली यू विल राइट द सेम थिंग। तो इसका क्या सलूशन हो सकता है? आपका क्या नाम है भाई? आप सेंटर में नहीं, आपके साथ फैजान। फैजान, बताएं, इस चीज को अवॉइड करने के लिए। वैसे जब हमने वहां पे थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, कोशिश करते हैं कि क्या आपको वो बातें याद हैं जो फर्स्ट वीक में डिस्कशन हुई थी हमारी, के पैराफ्रेजिंग इज ऑल्सो टेक्निक टू अवॉइड द प्लेजरिज्म, ठीक है। क्या मतलब था उसका, कैसे था कि कैसे उसको अवॉइड कर सकते हैं? ठीक कह रहे हैं, तथा के रादर देन डायरेक्टली कॉपीइंग द टेक्स्ट, ठीक है, और द कॉन्टेंट, यू नीड टू अंडरस्टैंड फर्स्ट एंड देन ट्राई टू राइट इन योर ऑन वर्ड्स, ठीक है। अगर वो आपके सामने नहीं है, आप उसको करेंगे तो अच्छा। कोड के केस में देखें, एक एक अप्रोच है, ठीक है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की, दैट इज कॉल्ड क्लीन रूम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट। क्लीन रूम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इज एक्चुअली टू अवॉइड दिस प्रॉब्लम, ठीक है। हाउ इट वर्क्स, वन टीम इज एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल टू एक्चुअली स्टडी दैट ओरिजिनल कोड, ठीक, आफ्टर अंडरस्टैंडिंग एंड गेटिंग द वट एवर द लेवल रिक्वायर्ड, ठीक है, दे एक्चुअली जस्ट राइट द स्पेसिफिकेशन ऑफ द प्रोग्राम, ठीक है, कि ये रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है, वी नीड दिस काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर। अनदर टीम दैट इज डेवलपिंग डेवलपमेंट टीम, डेवलपर्स, दे विल जस्ट टेक द स्पेसिफिकेशन एंड राइट द कोड फ्रॉम द स्क्रैच। इसमें क्या होगा? ऑब्वियसली वो अपना कोड लिखेंगे ना, उनको स्पेसिफिकेशन बता दिए कि भाई ये अकॉर्डिंग टू दिस स्पेसिफिकेशन आपने लिखना है, बस। समझ रहे बात? ये बात क्या बात की है मैंने अभी, बताए? किस कोड की स्पेसिफिकेशन को? नहीं, मलिक साहब आप बताएं, रिजवान। मैंने क्या अभी बताया था, ये मैं पूछ रहा हूं। क्लीन डेवलपमेंट जो है, ये क्या अप्रोच है? क्लीन डेवलपमेंट स्ट्रेटजी क्या है? क्लीन रूम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, तो इसकी इसकी क्या पॉसिबिलिटी होगी? एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन इसकी कैसे होगी? क्या कौन लोग क्या काम करेंगे? मतलब आप क्लास पे नहीं होते हैं ना उसामा, आप बताएं। इन दोनों टीमों में डिफरेंस तो नहीं है? जो आप बात कर रहे हैं दोनों टीमों की सेम ही कर रहे हैं, और कौन बताएगा? आप बताएं, इंटरेस्टिंग काम है वैसे, इसी तरह जगाया जा सकता है, बताएं। और आपके सामने लिखा हुआ है और मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। टीम वन पहला मैच खेलेगी, टीम टू दूसरा मैच खेलेगी, ठीक है। ये एनालाइज और स्पेसिफिकेशन से क्या मुराद है? ठीक है, कि फर्स्ट टीम अंडरस्टैंड करेगी, ठीक है, कि क्या क्या क्या
क्या हो रहा है, ठीक है, हाउ इट वर्क्स, ठीक है, वो उसको स्पेसिफाई करेगी कि अच्छा ये रिक्वायरमेंट्स हैं भाई, ये आउटपुट चाहिए हमें. स्पेसिफिकेशन मींस के आप सॉफ्टवेयर से क्या कराना चाह रहे हैं ना, सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट्स, आपके सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स क्या है. ठीक है, मैं ये कहता हूँ कि अच्छा लॉग इन होना चाहिए, तो ये एक स्पेसिफिकेशन है कि भाई सिस्टम पर लॉग इन होना चाहिए. ठीक है, मैं ये कहता हूँ कि अच्छा जो एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि कोई एंट्री है, डेटा एंट्री है, तो वो सेव होनी चाहिए, तो ये एक स्पेसिफिकेशन, एक रिक्वायरमेंट है कि अच्छा डेटा सेव होना चाहिए. ठीक, तो वो सारी रिक्वायरमेंट्स को लिस्ट डाउन करने के बाद दूसरी टीम क्या करेगी, वो और ये काम हम क्यों कर रहे हैं, ये क्लीन रूम स्पेसिफिकेशन, जो क्लीन रूम सॉरी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, ये क्यों है, ये किस चीज को अवॉइड करने के लिए, प्लेजरिज्म को, कि सॉफ्टवेयर कॉपीराइट्स की हम बात कर रहे हैं कि वायलेशन ऑफ. हमने देखे फर्स्ट की पॉइंट इज के रिवर्स इंजीनियरिंग इज ओके, रिवर्स इंजीनियरिंग इज अलाउड, ठीक है, लेकिन व्हेन वी डू रिवर्स इंजीनियरिंग द सेम प्रोग्रामर द सेम डेवलपर हु इज एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग द पीस ऑफ कोड एंड देन राइटिंग इट, क्वाइट पॉसिबल ही विल कॉपी द ओरिजिनल कोड. ठीक है, टू अवॉइड इट वी हैव द क्लीन रूम अप्रोच. क्लीन रूम अप्रोच क्या है कि दो डिफरेंट टीम्स, दो डिफरेंट डेवलपर्स हो, एक अंडरस्टैंड करे और उसकी अंडरस्टैंडिंग की बेस के ऊपर दूसरे डेवलप करे. दूसरी टीम ने, दूसरे डेवलपर ने ओरिजिनल कोड नहीं देखा है, तो इसीलिए जब वो डेवलप करेंगे तो अपनी अंडरस्टैंडिंग के साथ लिखेंगे, फिर चांसेस कम है कि वो कॉपी होगा. ठीक है, ओके. सॉफ्टवेयर पेटेंट्स, देयर वाज नो कॉन्सेप्ट ऑफ सॉफ्टवेयर पेटेंट्स अंटिल 1981. ठीक है, दे रिफ्यूज टू एक्चुअली व्हाट वी कॉल रजिस्टर सॉफ्टवेयर, रजिस्ट्रेशन ऑफ पेटेंट्स फॉर द सॉफ्टवेयर. ठीक है, उसकी रीजन क्या है, द रीजन वाज दे डिडंट एक्चुअली परसीव इट एज ए काइंड ऑफ प्रोसेस. ठीक है, एज ए काइंड ऑफ प्रोडक्ट. ठीक, तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, दे रिफ्यूज्ड इनिशियली. ठीक है, लेटर ऑन दे डिसाइडेड यस यू कैन गेट द पेटेंट्स फॉर द सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स फॉर द सॉफ्टवेयर. ठीक है, व्हेन वी से सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट, तो ये कोई थोड़ी सी सेंस बनती है, वी फील इट काइंड ऑफ टेंजिबल प्रोडक्ट. ठीक है, लेकिन जब हम जस्ट सॉफ्टवेयर पीस ऑफ कोड कहते हैं तो फिर हमें शायद इतना नहीं लगता ना. ठीक है, वी डोंट एक्चुअली गेट दैट काइंड ऑफ फीलिंग ऑफ दैट वी हैव फॉर द फिजिकल प्रोडक्ट. ठीक, एनीवेज नाउ यू नो वी हैव लॉट ऑफ पेटेंट्स, आई मीन पेटेंट्स फॉर द सॉफ्टवेयर. Just see, thousands of software patents. Microsoft alone registers more than 3,000 patents for the software. आप अंदाजा करें इसका क्या मतलब है. बताएं, 3,000 patents annually. ठीक है, मतलब आप 3,000 इनोवेशन को असल में क्लेम कर रहे हैं. ठीक है, अब सॉफ्टवेयर को एज इनोवेशन सोचें. पेटेंट्स क्या थे वैसे बाय द वे, उसामा आप बताएं. पेटेंट क्या है, इटसेल्फ पेटेंट क्या है. जी मसूद बताएं. Patent is actually the intellectual property right, a form of intellectual property rights that is for scientific discoveries, for inventions. ठीक है ना, तो यहाँ पे claim या क्या discussion हो रही है कि software are also kind of innovation, kind of scientific discoveries, ठीक है, a kind of processes, ठीक है, that can be registered for the intellectual property rights. ठीक है, copyright ये भी हमने बात की है पीछे, software copyright. अब हम बात कर रहे हैं कि पेटेंट्स फॉर सॉफ्टवेयर, दोनों में फर्क क्या है वैसे. मुश्तबा बताएं. नहीं, दोनों में फर्क क्या है, सॉफ्टवेयर कॉपीराइट्स हैं तो सॉफ्टवेयर पेटेंट्स फिर क्यों है. इसको थोड़ा सा और पीछे ले जाए ना, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कॉपीराइट्स एंड पेटेंट्स. पेटेंट्स
जी अनवार बताएं। सर पेटेंट्स इटसेल्फ एक कॉपीराइट है और एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की, और साइंटिफिक डिस्कवरी जब होती है तो उसके नए वर्जन आते हैं किसी भी चीज के जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। इसी तरह सॉफ्टवेयर कॉपीराइट जो है इटसेल्फ एक राइट है, कॉपी ना किया जाए। नहीं मजा नहीं आया। ठीक है आपने कोशिश की है लेकिन अभी सही। हाँ जी बताएं साकिब। सर जब पेटेंट किसी डिस्कवरी में लिखा जाता है तो आपको राइट्स मिलते हैं। जी तलहा किसी भी प्रोडक्ट का देखें, पहली बात पहले ये कंफ्यूजन खत्म कर दें। ठीक है कॉपीराइट इज ए फॉर्म इज ए टाइप ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, पेटेंट इज आल्सो अनदर टाइप ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। ठीक है बोथ पेटेंट एंड कॉपीराइट्स आर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स IPR। ठीक है इसमें कोई दोनों में फर्क नहीं है, लेकिन जहां पे फर्क क्या है कि कॉपीराइट्स आर नॉर्मली फॉर द प्रोडक्ट्स द फिनिश प्रोडक्ट्स। ठीक है एक्सप्रेशन ऑफ आइडिया वो आपके पास ऑलरेडी है, ठीक तो आप उसके कॉपीराइट्स लेते हैं। ऑन द अदर साइड हमने ये कहा कि कोई साइंटिफिक फॉर्मूला है, ठीक है उससे भी प्रोडक्ट बन सकती है तो हम उसके लिए पेटेंट्स लेते हैं बिफोर द प्रोडक्शन बिफोर द प्रोडक्ट। ठीक है जस्ट बेस्ड ऑन द एक्सप्रेशन ऑफ द आइडिया दैट कैन बी मटेरियलाइज्ड। ठीक है उसके लिए पेटेंट्स हैं कि इन्वेंशन आपकी जो है जो आपकी डिस्कवरीज हैं जो आप समझते हैं कि कोई रीजनेबल किसी चीज की इंप्रूवमेंट है। ठीक है वो चीज जो है ना दैट गोज फॉर द पेटेंट्स। तो वहां पे जब हम सॉफ्टवेयर कॉपीराइट्स की बात करें इट मींस के सॉफ्टवेयर इन वर्किंग कंडीशन सॉफ्टवेयर ऑलरेडी इन प्रैक्टिस है। ठीक है आपके पास है आप उसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं उसके लिए जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है दैट इज कॉपीराइटेड सॉफ्टवेयर। क्यों कॉपीराइटेड सॉफ्टवेयर है कि बना हुआ है और जब आप अच्छा जब हम ये कहते हैं कि कॉपीराइटेड है तो इसका क्या मतलब होता है। अभी हमने कहा ना कि सोर्स कोड इज एक्चुअली द सीक्रेट ट्रेड सीक्रेट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। तो आपको किस चीज का राइट मिल रहा होता है जब आप उसको परचेज कर रहे होते हैं। एग्जैक्टली द यूजेज ऑफ दैट सॉफ्टवेयर दैट इज यूर लिमिटेड राइट टू दैट प्रोडक्ट। ठीक है द सोर्स कोड द मॉडिफिकेशन ऑफ दैट सॉफ्टवेयर। ठीक है फर्दर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सॉफ्टवेयर इज रिस्ट्रिक्टेड। ठीक है यू कैन नॉट डू इट That is actually the copyrighted material. ठीक है अब software patents, you have the algorithm. ठीक है आप कहते हैं कि जी ये इमेज प्रोसेसिंग की टेक्निक है। ठीक है इट विल एक्चुअली प्रोसेस द इमेज फॉर स्पेसिफिक पर्पज। ठीक है विद इन 2 सेकेंड टाइम्स आप और ये एक आपकी रीजनेबल एक काइंड ऑफ कंट्रीब्यूशन है आपका क्लेम है कि इससे पहले जो एल्गोरिदम्स हैं ठीक है वो इससे ज्यादा टाइम लेते हैं मोर देन 2 सेकंड्स टाइम। तो अब आप क्या कर सकते हैं यू कैन गो फॉर द पेटेंट। ठीक है कि भाई जो मेरा एल्गोरिदम यूज करेगा आपने किसी भी डिवाइस में किसी भी उसके अंदर और वो ज्यादा एफिशिएंट होगा। यू आर इंप्रूविंग द एफिशिएंसी। ठीक है और इन टर्म्स ऑफ रिसोर्सेज टाइम। ठीक है कि वो जो टाइम जो यूटिलाइजेशन है उसकी बात कर रहे हैं। एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको। ठीक है आप ये जैसे लेट्स से कि ये फिल्टर्स है ना कैमरा के सॉफ्टवेयर के अंदर फिल्टर्स होते हैं डिफरेंट इसके पीछे क्या है कोड है ना। अब आपने 2-4 फिल्टर्स लिखे पीस ऑफ कोड लिखा फॉर दैट स्पेसिफिक फिल्टर्स इमेज प्रोसेसिंग है ना बेसिकली। ठीक है और आप क्लेम करते हैं कि अच्छा यार ये जो है ना वो जैसे फोटोकॉपियर की शॉप पे लिखा होता है असल से बेहतर। ठीक है ना ऐसे ही होता है ना वो कई लोग जो है ना तस्वीर लगाते हैं वो कहते हैं यार ये पता नहीं कितने को जिसने फिल्टर अप्लाई कर दिए यार सही वाली तस्वीर दिखाओ है। वो आपने ये पढ़ा होगा कहीं पे कि यार कोई बंदा इतना बदसूरत नहीं होता जितना है ना इसी पे नजर आता है और कोई इतना खूबसूरत नहीं होता जितना फेसबुक की जो है ना वो अपनी DP पे नजर आ रहा होता है ना। तो जस्ट मैं आपको वो एक्सप्लेन करना चाह रहा था कि पेटेंट्स बेसिकली क्या है। ठीक है एग्रीड। तो अच्छा आप देखिए कि ऑब्जेक्टिव द मेन ऑब्जेक्टिव ठीक है द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ पेटेंट इज एक्चुअली टू रजिस्टर योर इन्वेंशंस एंड टू गेट द फाइनेंशियल बेनिफिट बेस्ड ऑन द
यू नो द कॉन्ट्रैक्ट विद द बिजनेस कंपनीज, ठीक है, कि जब वो प्रोडक्शन करेंगे आपको भी उसके इकोनॉमिक गेन होगा. लेकिन सेकेंडरी काइंड ऑफ मार्केट फॉर द सॉफ्टवेयर पेटेंट इज देयर आर सम कंपनीज दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन इन प्रोडक्शन. दे जस्ट गेट द पेटेंट्स फॉर द सेक ऑफ एक्चुअली यू मे से द प्रोटेक्शन ऑफ द पेटेंट राइट्स आर एक्चुअली गेट द फाइनेंशियल बेनिफिट्स वेन दे एक्चुअली डिफाइंड समवन इज एक्चुअली वायलेटिंग द सॉफ्टवेयर पेटेंट्स. In other words, you may say that the bad intention behind this getting patents for the company. समझ आई मेरी बात आपको? पेटेंट है, मैं बिजनेस करना चाह रहा हूं, ठीक है, मैं उस साइंटिफिक फॉर्मूला के ऊपर प्रोडक्ट लेके आना चाह रहा हूं, तो मैंने पेटेंट गेट किया, ठीक है, पेटेंट लिया, सही. तो ये तो हो गया फेयर यूज. माय इंटेंशन इज टू डू द बिजनेस टू सर्व द सोसाइटी, ठीक है, थ्रू दैट प्रोडक्ट, ठीक है, ऑब्वियसली आई हैव टू पे, ठीक है ना, ऐसे ही होगा ना. अब एक दूसरी अप्रोच क्या है, प्रोडक्शन मैंने नहीं करनी है, प्रोडक्ट मैंने नहीं बनानी है, मैंने से ये पेटेंट ले लिया है इस चांस के साथ कि कोई और कंपनी जब कोई इस तरह की प्रोडक्ट बना रही होगी तो मैं उसको सू करूंगा कि पेटेंट वायलेशन हो रही है, ये मेरा पेटेंट है, ठीक है. दैट इज कॉल्ड पेटेंट ट्रोल्स, ठीक है. कंपनीज दैट डोंट एक्चुअली गेट द पेटेंट फॉर द सेक ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है, और ये कह सकते हैं, यू कैन क्लेम कि भाई मैं पेटेंट राइट्स प्रोडक्शन पे काम कर रहा हूं. कंपनी क्लेम कर सकती है ना कि भाई डॉग वॉच काइंड ऑफ है, ठीक है, और जहां कहीं पे प्रॉब्लम हुआ तो हमने कहा ये वायलेशन हो रही है. अंडरस्टैंड किया आपने मेरी बात को? Yes, कुमेल क्या कहा है मैंने बताएं? सही, ये भी एक बिजनेस है ना, एक पॉसिबल वेन्यू है बिजनेस का. मसूद के साथ आपका क्या नाम है? हसन, क्या बात हुई अभी बताएं? हाँ, उस पेटेंट के क्लोज कोई प्रोडक्शन नजर आए, कोई कंपनी कोई नजर आए कुछ बनाते कुछ बिजनेस एक्टिविटी करते हुए, तो वो क्या करें उसको कि ये मेरा पेटेंट था, ठीक है, ये मेरे राइट्स थे, तो इसको आपने क्यों वो किया, ठीक है. तो कंपनीज क्या करती हैं, व्हाट एक्चुअली दे डू, दे ट्राई टू सेटल इट आउटसाइड द कोड, ठीक है. कोड के अंदर आप जाएंगे तो फिर ये प्रॉब्लम होगा ना, आपको अच्छे खासे लीगल वो जो प्रोसीजर्स हैं उस पे टाइम एंड देन आल्सो काइंड ऑफ द कॉस्ट, ठीक है ना, दैट यू हैव टू पे. तो ये भी अच्छा ऑप्शन नहीं है, ठीक है, कोड के अंदर जाना, कंपनी दे अवॉइड इट, ठीक है. एक एग्जांपल दिया रिम वाज एक्चुअली द कंपनी मेकर ऑफ द ब्लैकबेरी, ठीक है. अनदर कंपनी सूड देम फॉर देयर पेटेंट इंफ्रिंजमेंट एंड देन आई मीन फाइनली दे हैव टू पे $612 million, ठीक है, ह्यूज अमाउंट, सही है. वो जो इस ये जब सेक्शन आप पढ़ेंगे ना, इसके अंदर वो एक कंपनी स्पेसिफिक उसका नाम लिखा हुआ है, ठीक है, उसने इस तरह के बहुत सारे पेटेंट्स ले लिए, फिर अब इंतजार में है कि कहाँ से किसी कंपनी को जो है ना सू कर सके. तो इन्होंने लेटर्स लिखे बहुत सारी कंपनीज को कि भाई ये आप हमारे जो है ना पेटेंट्स की वायलेशन कर रहे हैं और आप हमारे साथ सेटल करें. तो बहुत सारी कंपनीज ने आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट कर दी, ठीक है, 10, 15, 20, 50, 100,000 डॉलर के ऊपर. लेकिन रिम ने कहा नहीं नहीं भाई, कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो उसको कोर्ट में ले गए एंड फाइनली दे हैड टू पे $600 million, ठीक है. अच्छा, अब क्वेश्चन ये है कि व्हाई वी हैव टू मैनी पेटेंट्स फॉर द सॉफ्टवेयर, लाइक माइक्रोसॉफ्ट अलोन इज एक्चुअली रजिस्टरिंग 3,000+ सॉफ्टवेयर है,
तो क्या क्या इसकी रीजन है, इसका क्या प्लस माइनस है, व्हाट डू यू से? नंबर वन ऑब्वियस रीजन, व्हेन यू अप्लाई फॉर सम प्रोडक्ट, आई मीन यू अप्लाई फॉर द पेटेंट टू रजिस्टर सम वट एवर योर इन्वेंशन, वट एवर योर आइडिया, ऑब्वियसली पेटेंट ऑफिस इज रिस्पॉन्सिबल टू लुक आफ्टर ऑल द डिटेल्स ऑफ द रेलिवेंट, यू नो, रेलिवेंट डिटेल्स ऑफ दैट प्रोडक्ट, दैट आइडिया, दैट प्रोसेस. ठीक है, दे हैव टू मेक श्योर देयर इज नो काइंड ऑफ रिडंडेंसी. ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि एक एक प्रोडक्ट, एक आइडिया, एक साइंटिफिक फॉर्मूला, ठीक है, वो ऑलरेडी उसके लिए पेटेंट किसी को अलाउ हुआ है, ठीक है, ऑलरेडी एक पेटेंट प्रोडक्ट है, और एक सेम काइंड ऑफ आइडिया रजिस्टर्ड हो जाए, रिडंडेंट हो गया ना. तो जो दूसरी डिफरेंट फील्ड्स के अंदर, जो इस तरह की जो दूसरी डोमेन्स हैं जहां पे इजली कंपैरिजन हो सकता है, अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सकती है, वहां पे तो आई मीन इट इज इजी, एक्चुअली रिलेटिवली इजी टू एक्चुअली इंश्योर इट. बट इन केस ऑफ सॉफ्टवेयर इट इज रियली डिफिकल्ट. आप खुद सोचे ना, मतलब इतने सारे अगर रजिस्टर्ड हो रहे हैं पेटेंट्स, तो मुश्किल काम है ना कि मेक श्योर करना कि इससे मिलता जुलता जो है कोई एल्गोरिदम, कोई आइडिया, कोई पहले भी इसके लिए पेटेंट ग्रांट हुआ है. एग्री करते हैं आप? हैं? कोई नहीं, बात समझ आई? इकरा क्या कहा है मैंने बताएं? आई मीन वी आर डिस्कसिंग हियर व्हाई वी हैव टू मैनी पेटेंट्स फॉर द सॉफ्टवेयर. व्हाट आर द प्लस माइनसेस ऑफ दिस प्रैक्टिस? नंबर वन क्रिटिसिज्म, नंबर वन पॉइंट इज पेटेंट ऑफिस कैन नॉट एक्चुअली मेक श्योर दैट दिस काइंड ऑफ सिमिलर काइंड ऑफ आइडिया इज ऑलरेडी एक्चुअली ग्रांटेड द पेटेंट. भाई मुश्किल है ना, एल्गोरिदम्स को कैसे आप कंपेयर करेंगे और कैसे देखेंगे? इमेज प्रोसेसिंग की बहुत सारी टेक्निक्स हो सकती हैं, आप उसके अंदर बहुत ही माइनर सी वेरिएशंस हैं, तो आप आपको तो ये लगेगा कि इट्स डिफरेंट. हो सकता है जब उसको ज्यादा डिटेल में देखेंगे तो कोई डिफरेंस ना हो, क्वाइट पॉसिबल. ठीक है, नंबर वन. नंबर टू इज ये भी उसी से रेलेवेंट है कि समटाइम्स बिकॉज इट्स काइंड ऑफ एल्गोरिदम इज अ पीस ऑफ कोड, ठीक है, तो वेरी ऑब्वियस काइंड ऑफ इन्वेंशंस आर रजिस्टर्ड. ठीक है, द पेटेंट्स आर ग्रांटेड फॉर दोस काइंड ऑफ वेरी टिनी काइंड ऑफ इन्वेंशंस. ठीक है, जो जो प्रॉब्लम्स है ना वो बहुत ही माइनर नेचर के हैं, उसके लिए कोई पेटेंट लेने की जरूरत नहीं है. एक कॉमन सेंस की एक एक मतलब नॉर्मल एवरेज बंदा भी जो शायद उसके लिए कोड लिख लेगा, ठीक है, लेकिन पेटेंट ऑफिस उसको भी ग्रांट कर रहा है पेटेंट्स. इसका इसका प्रॉब्लम क्या होगा, इसका प्रॉब्लम क्या होगा? हुई अगेन, डिफरेंट लोग जाएंगे अगेन, केस जो है वो उनके फाइल करेंगे कोर्ट में कि ये इसकी वायलेशन है, इसकी वायलेशन है, ये मेरा पेटेंट है. तो बिल्कुल ऑब्वियस जो है चीजों के ऊपर भी अगर लोगों ने पेटेंट्स ले लिए हैं तो वो तो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे ना, इजंट इट? देखिए, नंबर टू, कंपनीज लाइक माइक्रोसॉफ्ट दे इंटेंशनली डू इट. व्हाट इज एडवांटेज? बहुत ज्यादा अपने सॉफ्टवेयर्स को, अपने अपने एल्गोरिदम्स को पेटेंट उसके लिए लेते हैं, तो उसका उसका एडवांटेज क्या है? एडवांटेज ठीक, लेकिन जो हमारी यहां पे एक डिस्कशन, जो हम पॉइंट पीछे भी डिस्कस किया है ना, कि देयर आर सम कंपनीज दे जस्ट टारगेट द कंपनीज, ठीक है, टू एक्चुअली सू देम इन द कोर्ट, ठीक है, टू अवॉइड दैट लीगल बैटल दे एक्चुअली गो बाय देमसेल्व्स फॉर द पेटेंट्स. ठीक है, और अगर वो पेटेंट्स उसने लिए हैं, अब एक आके एक और कंपनी क्लेम करती है, नहीं नहीं ये तो मेरा जो है ना इसने पेटेंट की जो वायलेशन की है,
तो वो कंपनी कह सकती है कि भाई ये हमारे अपने पास, हमने खुद रजिस्टर किया हुआ है, समझ रहे हैं ना आप। तो ये एक बेसिकली इज नाउ काइंड ऑफ ए लीगल वेपन्स भाई। इसमें तो बहुत मुश्किल है ना। अब स्मार्टफोन्स कंपनीज हैं, ठीक है, जैसे स्टार्ट में आपने इसके बारे में पढ़ी होगी आर्टिकल स्टोरीज, एप्पल वर्सेस सैमसंग बहुत दफा एक दूसरे के अगेंस्ट जाते हैं, ठीक है। इवन आपने वैसे वो मूवी देखी है पायरेट्स ऑफ सिलिकॉन वैली है, देखिए किसकी, मुझे नहीं पता लेकिन माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल के ऊपर बनी हुई है ना, ठीक है। कि आपको पता है जो फर्स्ट ग्राफिकल जो इंटरफेस था वो माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल इन दोनों ने इंट्रोड्यूस कराया ना, ठीक है। और वैसे कभी आपने जीरोक्स लैब का नाम सुना है? और वो MIT की रिसर्च लैब है, ठीक है। जितनी भी टेक्नोलॉजिकल ये जो हमारी इन्वेंशन है रिसेंट टाइम की, ठीक है, मोस्टली फ्रॉम दैट स्पेसिफिक लैब, ठीक है। उस लैब के अंदर वहां पे उन्होंने ये माउस बनाया, पॉइंटिंग डिवाइस बनाया, ठीक, और वहां से ये आइडिया चुराया बिल गेट्स और वो स्टीव जॉब्स। आपको पता है ना ये दोनों पहले एक साथ थे, ये दोनों एक ही जगह पे बैठ के प्लान किया करते थे ऑपरेटिंग सिस्टम, और फिर बाद में अलहदा हो गया, इस तरह की स्टोरी है। और फिर माइक्रोसॉफ्ट ने जो है ना बड़ा क्लेवरली प्ले किया और मार्केट में पहले लॉन्च कर दिया अपना ऑपरेटिंग सिस्टम, तो ऑब्वियसली उसने ज्यादा मार्केट को कैप्चर कर लिया, ठीक है। तो वो सारी मूवी इसी के ऊपर है, किसी टाइम पे देखिएगा। लेकिन एनीवेज सॉफ्टवेयर पेटेंट्स जो है वो काइंड ऑफ लीगल वेपन्स है, ठीक है। कंपनीज वांट टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ्स, ठीक है, और इसलिए वो जो है डिफरेंट तरह के जो पॉसिबल हो सकती है ना पॉसिबिलिटीज, दे एक्चुअली गो फॉर द पेटेंट्स, ठीक है। बिजोस जो है सी इज द CEO ऑफ Amazon.com, ठीक है, एंड हिज ओपिनियन इज सॉफ्टवेयर पेटेंट शुड बी लाइक फॉर 3 to 5 years टाइम, ठीक है। पेटेंट्स की वैसे हमने क्या टाइम पढ़ा था, कुछ याद है किसी को? 20 years, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर के केस में इट्स टू लॉन्ग, ठीक है। एनीवेज हियर इज द कंपैरिजन बिटवीन सॉफ्टवेयर कॉपीराइट्स एंड सॉफ्टवेयर पेटेंट्स इज गेटिंग प्रोटेक्शन एक्सपेंसिव नो पेटेंट्स यस इन जनरल भी कॉपीराइट व्हेन यू गो फॉर द कॉपीराइट इट इज आई मीन रिलेटिवली चीपर, ठीक है। पेटेंट्स इज लॉन्ग प्रोसेस एंड ऑब्वियसली एक्सपेंसिव, ठीक है। Protection time consuming, yes, again copyright is kind of a simple procedure, ठीक है, और patent is lengthy procedure. Reverse engineering allowed, copyright, yes, patent no, ठीक है, agreed? क्यों, ये last point क्या है, बताएं, कोई differentiate, कोई अपने idea दे सकता है? रिवर्स जी बताएं, आप बताएं, प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट की रिवर्स इंजीनियरिंग होगी ना, वहां पे तो प्रोडक्ट बनी नहीं है तो रिवर्स इंजीनियरिंग कैसे होगी? आप कुछ और कहना चाह रहे थे, ठीक है। अच्छा, व्हाट इज ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर? ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर इज एक्चुअली काइंड ऑफ मूवमेंट एंड ऑब्वियसली इज ए काइंड ऑफ फिलोसफी। But before discussing open source, here is the criticism on proprietary software. Number one, that harsh measures. What does it mean, harsh measures? For the enforcement of the copyrights. वो भी कर दिया, और उसके अलावा जो हमने पीछे पहले पढ़ा था restricted use, ठीक है, कि number of copies भी restrict कर दी, आप किसी और एक स्पेसिफिक डिवाइस के अलावा किसी डिवाइस पे सुन नहीं सकते, तो दैट काइंड ऑफ रिस्ट्रिक्शंस आर एक्चुअली द हार्श मेजर्स, ठीक है। राके यू गो फॉर सम प्रोडक्ट एंड देन यू कैन इवन आई मीन व्हाट वी कॉल द फेयर यूजेज, ठीक है, यू कैन नॉट इवन यूज इट इन दैट कॉन्टेक्स्ट। उस प्रोडक्ट को जो है अगर आप उस कॉन्टेक्स्ट पे भी नहीं ले सकते हैं कि जो फेयर यूजेज पर्सनल यूजेज है, तो फिर ऑब्वियसली हार्श मेजर्स हैं, ठीक है। नंबर टू, कॉपीराइट्स आर नॉट सर्विंग देयर पर्पस ऑफ प्रमोटिंग प्रोग्रेस,
कॉपीराइट्स द इंटेंशन वाज लाइक ओके टू प्रमोट द प्रोग्रेस, ठीक है, यू आर एक्चुअली गिविंग द ड्यू राइट्स टू द प्रोडक्ट्स ओनर, सो इट विल एक्चुअली मेक द प्रोग्रेस, ठीक है, इन द सोसाइटी, इन द बट इन दैट केस, इन केस ऑफ सॉफ्टवेयर कॉपीराइट्स not really applicable, ठीक है, क्योंकि हमने discuss किया है कि with this internet, ठीक है, copying something is quite easy, ठीक है, even you cannot actually avoid it, you cannot actually stop it, ऐसा ही है ना, different जो type of networks पढ़ें कि आप जो मर्जी कर लें copy करने को नहीं रोक सकते हैं, ठीक है, okay, it is wrong to allow someone to own a piece of intellectual property. What does it mean? Batayein. नहीं भाई, सिंपली देखें, ये डिस्कशन ही है ना, डिबेट ही है कि भाई किसी ने कोई पीस ऑफ कोड लिखा है तो क्या वो जो पीस ऑफ कोड है वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है कि नहीं है, किसी एक ने कोई एक इस आगे जो है ना चल के इस पर डिस्कशन आएगी, हम उस पर बात करेंगे, जो चैप्टर के स्टार्ट में हमने बात किया था नेचुरल राइट्स, इफ देयर इज एनी रिसोर्स नेचुरल रिसोर्स एंड यू एक्चुअली do the labor, by doing your labor you actually own it, theek hai, either we can apply it on the intellectual property, ye ek still ek debate hai, ek discussion hai, theek hai, ki that is kind of physical property, is case mein aisa kya hona chahiye nahi hona chahiye, jab aap dekhe aapne software phir again ke software purchase kar liya to bhai uska source code kyun nahi mil raha aapko, aap pay kar rahe na, lekin jab ye maine abhi lecture ke start mein humne baat ki ke when you pay for the software it means you actually get the license of using that software, theek hai, rather than actually access to the source code, theek hai, against that proprietary software we have this open source software movement, theek hai, now open source software movement is no restriction on the copying, no restriction on the source code, you can actually modify the source code, मजे की बात है ना, जो मर्जी कॉपी करे, ठीक है, और ऑब्वियसली ये जो इंटरेस्टिंग बात है कि सेम राइट्स आर एक्चुअली शिफ्टेड ट्रांसफर टू समवन एल्स हु यूजेस दैट सॉफ्टवेयर हु एक्चुअली मॉडिफाइज इट, ठीक है, जो कॉपी कर रहा है उसको भी वही राइट्स हैं जो के वो पहले वाले के हैं, ठीक है, ओपन सोर्स, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें, ये तो आपने टर्म पहले भी कई दफा सुनी होगी, अच्छा बेनिफिशियल कंसीक्वेंसेस आप बताएं, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ द ओपन सोर्स, नंबर वन वी कैन इंप्रूव द प्रोग्राम, व्हेन यू हैव नो एक्सेस टू सोर्स कोड यू कैन नॉट चेंज इट, यू कैन नॉट मॉडिफाई इट, ठीक है, but in this case you can actually modify it or in other words you can improve it, theek, number 2 new versions of the programs appear more frequently because different people are working on it, theek hai, they actually contribute for that software, so as compared to proprietary software the possibility of new versions improved version is higher in this case in open source, theek hai, eliminates tension between obeying law and helping others, इसका क्या मतलब है जी, साके बताएं, किसी ने मुझसे कोई एप्लीकेशन मांग ली है और मैं उसको ना दूंगी करके मैं लॉ को ओबे कर रहा हूं, तो वैसे अगर उस पे वो ओपन सोर्स होगा तो मैं ये कह मतलब उसको दे सकता हूं क्योंकि मैं उस पे कोई लॉ नहीं है, रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो ठीक है, यू फील गिल्टी व्हेन यू एक्चुअली गिव कॉपीराइटेड मटेरियल टू योर फ्रेंड, यार कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं तो होता है ना फील, ठीक है, नहीं होता तो, लेकिन अगर ओपन सोर्स है तो फिर इस तरह की कोई टेंशन नहीं है ना, ठीक है, अगर आप देखें सुने बात सुने, अगर हम इस तरह से फील नहीं करते हैं ना तो इसका मतलब है कि
हम कोई अच्छे सिटीजन नहीं है, ठीक है। अच्छे सिटीजन वही होंगे जो कि मतलब रूल्स को ओबे करेंगे ना, लॉ को ओबे करेंगे, ठीक है। नहीं, वो एक और चैलेंज हो सकता है ना, ठीक है। लेकिन कॉपीराइटेड मटेरियल जो है, ठीक, अगर लीगल मतलब उसके अंदर बाइंडिंग है ना कि यू कैन नॉट शेयर इट, ठीक है, यू कैन नॉट डिस्ट्रीब्यूट इट, तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इसके ऊपर हमने देखे डिफरेंट केसेस पड़े हैं वेस्ट के अंदर, जहां पे मतलब लॉ एनफोर्समेंट ज्यादा बेहतर है, ठीक है। ये नहीं कि उधर नहीं होता, वहां पे भी हमने डिफरेंट केसेस देखे ना, लेकिन स्टिल पीपल आर एक्चुअली अकाउंटेबल, ठीक है, दे हैव टू पे, और इसकी इस तरह की बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, ठीक। इवन पाकिस्तान के अंदर भी ये मैंने एक से ज्यादा दफा आपको बताया, इस तरह के एड्स मैंने देखे न्यूज पेपर के अंदर के, जिसके अंदर वो कहते हैं कि हमारा ट्रेडमार्क है और कुछ और लोग जो है ना इसको यूज कर रहे हैं, तो उसको वार्निंग दी जाती है, एंड दे एक्चुअली मतलब दे गो फॉर द कोर्ट, वो करते हैं ऐसा, और वो उसको डिफरेंट कंपनीज को पे करना पड़ता है, ठीक है। ऑब्वियसली उस तो वो बहरहाल वो टेंशन खत्म हो गई इस विद ओपन सोर्स, ठीक है, यू आर फ्री टू एक्चुअली शेयर, ठीक है, और आपके ये अंदर नहीं है कि मैं कोई इलीगल काम कर रहा हूं। प्रोग्राम्स बिलोंग टू इंटायर कम्युनिटी, ऑब्वियसली व्हेन यू हैव एक्सेस टू द सोर्स कोड यू आर कंट्रीब्यूटिंग, सो इट मतलब जो ओनरशिप है वो किसी एक कंपनी की, किसी एक इंडिविजुअल की नहीं है, ठीक है, ओनरशिप कम्युनिटी की है। और इसके अंदर होता क्या है बेसिकली कि जो जिसकी जो कंट्रीब्यूशन है ना, वो वहां पे उसको मतलब फॉर्मली एक्नॉलेज किया जाता है, फॉर्मली उसको मेंशन किया जाता है, ऐसे ही होता है। ओपन सोर्स में कभी आप किसी ने कंट्रीब्यूट किया किसी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट में, ठीक है ना। इस बारह ये कम्युनिटीज बनी हुई है ओपन सोर्स के अपने अपने साइट्स हैं, और वहां पे लोग फिर जो है ना अपनी कंट्रीब्यूशंस वहां पे वो करते हैं। शिफ्ट फोकस फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग टू सर्विस, व्हाट डज इट मीन मैन्युफैक्चरिंग टू सर्विस, डिफरेंट मीनिंग हो सकते हैं इस कॉन्टेक्स्ट में, इसके क्या मतलब है बताएं। नो आइडिया। मैन्युफैक्चर देखें, जब हम प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर की बात करें तो कंपनी मतलब काइंड ऑफ कंपनी, ठीक है, दैट इज डूइंग बिजनेस बाय द प्रोडक्शन बाय द मैन्युफैक्चरिंग। सॉफ्टवेयर इज ए काइंड ऑफ ए मतलब वैसे तो हम कहते हैं कि नो सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग की टर्म जो है ना ये सॉफ्टवेयर के लिए यूज नहीं होती है, ठीक है। लेकिन जब आप व्हेन यू ऑन द सॉफ्टवेयर प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है, ठीक है, तो वो काइंड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है कि एक चीज आपने बनाई है फिर उसको उस तरह से सेल किए जा रहे हैं, बिजनेस किए जा रहे हैं। सर्विस में ये यू आर एक्चुअली सर्विंग द कम्युनिटी, यू आर सर्विंग द ह्यूमैनिटी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव इज नॉट टू डू द बिजनेस, ऑब्जेक्टिव इज टू सर्व द कम्युनिटी, ठीक है। ऑब्वियसली उसमें यही है ना कि आप बिजनेस इंटेंशन नहीं है ना, बिजनेस इंटेंशन होगी तो फिर तो सोर्स कोड आप अपने पास रखेंगे ना। जब आपने सोर्स कोड दे दिया, देखिए मैंने आपको बताया कि जब स्टार्ट में 50s 60s में क्या होता था, हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर दैट इज अ कंप्लीट पैकेज, ठीक है, और उस वक्त सॉफ्टवेयर जो है वो सोर्स कोड के साथ था, ठीक है। दैट इज काइंड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है कि भाई आप एक सिस्टम एक ऐसी मशीन बना रहे हैं जिसका वो, लेकिन बाद में क्या हुआ कि सॉफ्टवेयर को कंसिडर किया गया अलादा एक एंटिटी, ठीक है, सेपरेट एंटिटी, और फिर उसको उस बिजनेस के कॉन्टेक्स्ट में देखा गया। चलें फिर अब इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं, कल इसको कंप्लीट भी करेंगे और अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है।